तो यहाँ पे और एक एक्सपेरिमेंट यहाँ पे सक्सेसफुल हमारा हुआ है कि कंटेनर के अंदर आप सैफरॉन ग्रो कर लिया, स्ट्रॉबेरीज ग्रो कर लिए, फ्रूटिंग ईटेबल हमने कर लिए थे। और इस साल अभी हमने एक्सपेरिमेंट किया कि फ्लावरिंग। तो हमारा पहला फ्लावर जो है दिस वेरी ब्यूटीफुल डैफोडिल फ्लावर। तो यहाँ पे हमने डैफोडिल का इंडोर ग्रो करने का कोशिश किया और वी हैव गिवन सेम टेम्परेचर, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे डैफोडिल का ग्रोथ हुआ है और सक्सेसफुली यहाँ पे ग्रो हुआ है। तो अगर देखा जाए तो कंट्रोल एनवायरनमेंट में हम फ्लावरिंग भी काफ़ी अच्छी तरीके से ला सकते हैं।